In the previous class, please on your cam everyone. In the previous class, we started with physics chapter 2, motion in one dimension, where I explained the meaning of the terms motion, rest, scalar quantities, vector quantities, their examples. Then, yes. Sir, I have a question that why it is called one dimension? I explained that in the video. What is dimension? First, you understand that? Yes, sir. What is dimension? Sir, dimension is the change of object. Like if in two dimension, it is on single page, it has only one face. But in three dimension, it changes to one object. It has many faces and it is actually visible to human eye. Clear? No, that is not the meaning of dimension in this chapter's name. Here, dimension means direction. Okay? Dimension means direction. If the body is going in one straight line, that is known as one dimension. If the body is traveling in a plane, okay, then it is two dimensions. If the body is traveling in space, then there are three dimensions. Okay, you will not know regarding two dimensions and three dimensions without understanding the first dimension, that is a straight line. So here we are considering only those examples where body is traveling in a straight line. Okay, sir, understood. The example of two-dimensional motion is a circular motion. Okay, in circular motion, the body travels in two dimensions. It can go in the forward direction as well as in the rightward or leftward direction at the same time. So there are two directions involved. That's why two dimensions. Here only one direction is involved in this chapter. So that's why motion in one dimension. So I explained about scalar, vector, the examples of scalar quantities and vector quantities. Distance, I gave you the definition for distance and its meaning. Mahant and Om, please on your cam. Then I gave the symbol for distance, the SI unit for distance, the conversion of the units of distance. Then I explained displacement, its definition, its meaning, its symbol, its SI unit with example. Then I gave some different unique examples for the concept of distance and displacement. One concept I gave was of the straight line, one for this right angle triangle, one for the circle, if you remember. One for the circle. Do you remember that example where I body was moving in a circular path? I asked Dhani, I think. She's not there today. And I don't see that example over here. But yeah, you might have seen it in the video. So that I gave. Then one, this example I gave. So there were different examples where distance and displacement were not equal. But we always saw that distance is more than displacement, or displacement is equal to distance. Sometimes the distance became zero. Sorry, displacement became zero, but distance was not zero. Sometimes displacement was negative, but distance was never negative. Okay, on the basis of these all, you can say properties, we differentiated distance and displacement, which I discussed in the last class. Then I went on to explain the meaning of speed and everything about speed. What is speed? What is the definition of speed? What is the formula of speed? What is the meaning of speed? What is the symbol of speed? It is a scalar quantity. What is the SI unit of speed? What are the other units of speed? Then the types of different speeds, different kinds of speeds, uniform speed,
what is a uniform speed, its meaning, its examples. Then there was the second one, non-uniform speed, its examples. I asked the students who were present in the class to note down all these things. So I'm not sure about the students who are not present. Prajakta, did you note down all these things which I showed in the video? No, right now we have to move ahead. Why? What happened last week? Why you were absent on Monday? I wasn't right. And what about Wednesday, Thursday, Friday? So I was present. Yeah, but then you didn't see the video. So I watched it. You should take notes. If you don't take notes, you will miss all the things. I'm again giving you all guys warning that you are taking it very lightly. ये ऐसी चीज है, अगर मैं अभी ओम या महंत को पूछूंगा शायद उनको भी याद नहीं होगा, बल्कि वो लोग प्रेजेंट थे. दीज आर सच कॉम्प्लिकेटेड थिंग्स, एट टाइम्स यू फॉरगेट. ओके, यू डोंट फाइंड इट कॉम्प्लिकेटेड, नो प्रॉब्लम, इट्स ईजी फॉर यू, वेरी गुड. बट दीज आर वेरी लेंथी टॉपिक्स, देर आर सो मेनी स्मॉल स्मॉल थिंग्स दैट इट्स नॉट प्रैक्टिकली पॉसिबल टू रिमेंबर एवरीथिंग एट ऑल द टाइम्स. But that is what is required. You must remember every detail, every time. For that, you need to be up to date, up to the mark. Theek hai? Krish, have you taken the notes of these things which are discussed by me in the last lecture? Sir, I have not taken the notes. Just watch them. Remember this thing. I am giving you a heads up. From 14th of June, the whole week will be parents-teacher meeting. And I'm going to discuss all these issues with your parents, because I'm not happy. I want very up-to-date work, which I'm not getting, despite again and again being reminding you that please submit your homework in time, please take the notes, please submit the notes, please be ready with this, please be ready with that. And it is reflecting in your scores. It will continue to reflect and your score will continue to go down. If you are taking it so lightly, if you are not taking notes, Krish, you think that you have a photographic memory and that will work in your exam? That will not, that will not, that will, you will really repent later, because the time will go away, the chapters I am going on finishing. I am giving this 10-15 minutes of lecture because, and it is on record. Because when I'm going to talk with your parents, I'm going to tell them, I'm going to show them that, see, I have told, and these students are not listening to me. Prajakta, I have to talk to your parents. This is class 9th, this is not a joke. Class 10th will be super easy for you, but you have to survive class 9th before that. And I'm giving you warning because I'm telling, when the exams will come, okay, you'll be lucky if you're giving it from home. You will pass somehow, but your concepts will not be clear. And this will, you know, haunt you again in class 11th, because these things will be repeated in 11th. Ye fir se aayega 11th mein tumhe satane ke liye. To abhi padh lo na acche se. Abhi mera instruction follow kar lo. Regular ho jao thoda. Right? Absent ho, koi problem nahi hai na. Apne paas to technology hai. Record ho raha hai lecture. बाद में देखो, कोई बात नहीं है, कभी भी देखो, आराम से देखो, घर पे देखो, नोट्स तो बनाओ. समझ में आ रही है बात मैं क्या बोल रहा हूँ? प्लीज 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 कोऑपरेट विथ मी. आई एम टेलिंग यू, आई एम रिक्वेस्टिंग यू, बिकॉज यू आर ऑल नाइस. नो, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम. इफ सम स्टूडेंट्स आर बिहेविंग दैट वे, लेट देम. एनीवेज, दे विल सी हाउ इट एंड्स अप फॉर देम. So you guys are nice students, you are all sincere students. I am requesting you, please, you know, complete your tasks in time, and that too with sincerity. Okay, then I explained average speed with a very beautiful example of Mumbai to Pune trip. Okay, and the total distance and total time we have, so we can just divide them to get the average speed. Then I gave example of instantaneous speed.
This is measured in a very small instance of time by the speedometer of your car. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मैंने last time बताई थी. I again gave you the idea that what all I told in the last class. अब स्पीड के ऊपर हमने जितनी भी बातें की है, ठीक है, उसको हम साइड में रख के आगे बढ़ने वाले हैं. एंड आवर नेक्स्ट टॉपिक इज वेलोसिटी. एक टर्म तुमने पढ़ी थी पहले, दो टर्म थी बेसिकली. ओम, कैन यू टेल मी व्हाट आर द मीनिंग ऑफ दीज टू टर्म्स? ओम, यस सर. सर, एस मींस डिस्प्लेसमेंट एंड द सेकंड. नो सर, एस मींस डिस्टेंस एंड एस विद एन एरो मींस डिस्प्लेसमेंट. वेरी गुड. एस इज डिस्टेंस एंड एस विद एन एरो इज अ डिस्प्लेसमेंट. ठीक है, ये दोनों ना बहुत सिमिलर चीज है, बिकॉज ये बताती है कि एक बॉडी कहां पे थी और कहां पे है अब. ठीक है, ये दोनों बहुत सिमिलर है, इनका यूनिट्स भी सेम है, सब कुछ काफी सिमिलैरिटी है इन दोनों के बीच में. वैसे ही हमारे पास और दो ऐसी सिमिलर क्वांटिटीज आ गई. अब एक है वी और एक है वी के ऊपर एरो. ये जो वी था, इसके बारे में जस्ट अभी मैंने काफी बात किया. इट इज स्पीड. स्पीड का सिंबल है वी. स्पीड का सिंबल एस नहीं है. फिजिक्स में स्पीड का सिंबल वी है. एंड वी विथ एन एरो इज वेलोसिटी. ठीक है, सो वेलोसिटी का सिंबल क्या है? वी विथ एन एरो. व्हाई वी विथ एन एरो? बिकॉज इट्स अ वेक्टर क्वांटिटी. इट्स अ वेक्टर क्वांटिटी. इट हैज मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन. तो जैसे v स्पीड होता है, v के ऊपर एरो बना दो तो वेलोसिटी बन जाता है. अब इसका फॉर्म, इसका डेफिनेशन क्या है? सबसे पहले डेफिनेशन सब लोग नोट करेंगे. वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी इज द डिस्प्लेसमेंट is its displacement per unit time. Displacement per unit time, ये उसका definition. Velocity of the body is the displacement of that body per unit time. अच्छा, velocity का formula क्या है? Velocity is equal to displacement upon time. Velocity is equal to displacement अपॉन टाइम. तुम्हें एक सिमिलैरिटी दिखी इसमें? वेलोसिटी का फॉर्मूला और स्पीड का फॉर्मूला बिल्कुल सेम है. स्पीड का फॉर्मूला देखो, मैंने क्या बताया था? स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. इसका मतलब है वी इज इक्वल टू एस बाई टी, है कि नहीं? स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. और वेलोसिटी का फॉर्मूला डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. मतलब क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्टेंस नहीं आता, डिस्प्लेसमेंट आ जाता है. तो कितना सिमिलर है स्पीड और वेलोसिटी? सिर्फ डायरेक्शन का फर्क है, बाकी सब सेम है. राइट, सो दिस इज डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. वेलोसिटी इज डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. ओके, व्हाट इज द एसआई यूनिट? SI unit. SI unit is same as speed, meter per second. ठीक है, दूसरे units, other units, kilometer per hour, kilometer per hour, centimeter per second, meter per minute. ये सारे दूसरे units हैं. These are all the other units. ठीक है, so velocity का definition बताया मैंने तुम्हें, symbol बताया, उसका formula बताया, उसका SI unit बताया, उसके दूसरे units बताए. This is velocity. और इसकी similarity किसके साथ है? Speed के साथ. तो velocity एक तरीके की speed ही है, but यहाँ पे direction matter करता है. ठीक है,
ओके, व्हाट मोर डू वी नो अबाउट वेलोसिटी? इसकी टाइप्स देख लेते हैं, टाइप्स ऑफ वेलोसिटी. नंबर वन, यूनिफॉर्म वेलोसिटी. महंत, इसका डेफिनेशन फॉर्म कर सकते हो, क्योंकि तुम्हें पता है यूनिफॉर्म स्पीड क्या है. सो यूनिफॉर्म वेलोसिटी इज ऑल्सो ईजी. टेल मी. वॉट इज यूनिफॉर्म वेलोसिटी? क्या हो गया? दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट. नो मैटर हाउ इजी इज दिस, यू फॉरगेट इट. यू फॉरगेट इट विद इन ट्यूजडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे. 4 डेज, 4 दिन लगते हैं पूरा कॉन्सेप्ट भूलने में. एक चीज बताता हूँ मैं तुम लोगों को, मेरा क्लास रहेगा ना तो पिछले क्लास में जो भी मैंने पढ़ाया एक बार रिवाइज करके बैठना. इट विल हेल्प यू. नहीं तो एम्बेरसमेंट होती है पूरी दुनिया के सामने कि यूट्यूब वाले सब देख रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से कौन कौन बच्चे देख रहे होंगे. ठीक है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी. व्हेन अ बॉडी कवर्स इक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम इन अ स्पेसिफाइड डायरेक्शन. व्हेन अ बॉडी कवर्स इक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम इन अ स्पेसिफाइड डायरेक्शन, इट इज सेड टू बी मूविंग विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी. एक बॉडी की यूनिफॉर्म वेलोसिटी कब बोलते हैं हम लोग? जब वो इक्वल डिस्टेंसेस कवर करता है इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम में एक ही डायरेक्शन में, इन अ स्पेसिफाइड डायरेक्शन. डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहा है. डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहा है मतलब डिस्प्लेसमेंट हो रहा है. यू सी, अ डिस्टेंस कवर्ड इन अ स्पेसिफाइड डायरेक्शन इज डिस्प्लेसमेंट. सो द बॉडी इज कवरिंग इक्वल डिस्प्लेसमेंट इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. ठीक है, देन इट इज सेट टू बी मूविंग विथ यूनिफॉर्म वेलोसिटी. इसके एग्जाम्पल, अ कार मूविंग ऑन अ स्ट्रेट रोड. A car moving on a straight road with a velocity of meters per second. ठीक है, towards north. Towards north लिखना जरूरी था क्योंकि direction बताना पड़ेगा. इसका मीनिंग क्या है लेमेंस टर्म्स में? कि कार की वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, कार एक ही डायरेक्शन में जा रहा है और उसकी जो वेलोसिटी है वो 20 मीटर पर सेकंड है. तो हम लोग बोल सकते हैं कि इट मींस दैट कार कवर्स 20 मीटर्स of distance towards north, towards a specified direction every second. Car हर second north की तरफ 20 meter का distance cover कर रहा है. That is, car is moving with a uniform velocity of uniform, यहां पर लिख सकते हैं uniform velocity of 20 meter per second towards north. तो जब uniform velocity होती है किसी भी body के पास, it is covering equal distances in equal intervals of time in a specified direction. So that is uniform velocity. अच्छा, इसका opposite क्या है? Yes. I had a question that if the road is
taking in the turn, the speed should be remain the same. Means if there is a turn, the speed is same. So can we call it a straight route? No. And the direction is also not. No, but if it is zigzag, that means direction is changing. At an instant, the direction is not north. Okay, it may be north at one point, but then it will change to northeast or northwest because of the zigzag road. So the direction is changing, and even if the speed is constant but direction is changing, then there is non-uniform velocity. Okay, so that is an example of non-uniform velocity because the body is turning, the body is changing its direction. Here the direction must not change for the velocity to be uniform. ठीक है. Second, second जो type है that is non-uniform velocity. सेकेंड जो टाइप है दैट इज नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी. एंड इसका डेफिनेशन क्या है? इफ अ बॉडी कवर्स अनइक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम, इफ अ बॉडी कवर्स अनइक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम in a specified direction or if a body moving with constant speed keeps on changing its direction. Keeps on changing its direction, then it is said to be moving with, then it is said to be moving with non-uniform velocity. तो इसमें दो चीजें हो रही है. एक तो बॉडी अनइक्वल डिस्टेंसेस कवर कर रहा है इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम में, सपोज, एंड वो भी एक ही डायरेक्शन में हो रहा है ये सब. सो सपोज फ्रॉम 0 to 1 second द बॉडी कवर्स 1 meter, फ्रॉम 1 to 2 seconds द बॉडी कवर्स 3 meters, from 2 to 3 seconds the body covers 0.5 meters, okay, from 3 to 4 seconds the body covers 5 meters. What is happening? Every second, in the interval of every second, the body is covering unequal distances. The direction may be constant, the direction may be same, but the distance covered every second is different. कभी 1 meter आगे जा रहा है, कभी 3 meter आगे जा रहा है, कभी 0.5 meter आगे जा रहा है, कभी 5 meter आगे जा रहा है. सो हियर व्हाट इज हैपनिंग, द स्पीड इज नॉट कॉन्स्टेंट. डायरेक्शन माइट बी सेम बट द डिस्टेंस कवर्ड पर सेकेंड इज डिफरेंट. सो दिस इज नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी. नॉन यूनिफॉर्म नाम से ही समझ में आता है, नॉन यूनिफॉर्म. यूनिफॉर्म मतलब यू नो द आइडिया ऑफ यूनिफॉर्म, राइट? द मीनिंग ऑफ द वर्ड यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मीन्स कॉन्स्टेंट, यूनिफॉर्म मीन्स एक जैसा. हिंदी में बोलेंगे ना एक जैसा, यूनिफॉर्म. यस सर, नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी द डायरेक्शन इज सेम और इट्स नॉट द सेम? या सो इट बोथ द केसेस आर पॉसिबल. यहाँ पे इस केस में जो मैंने यहाँ पे बताया, यहाँ पे डायरेक्शन चेंज नहीं हो रहा है, इट इज द केस ऑफ सेम डायरेक्शन. लेकिन ये जो सेकेंड केस की बात कर रहा हूं मैं, जहां पे एक बॉडी कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रही है बट उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है. सपोज एक बॉडी
एक सर्कुलर पाथ में मूव हो रहा है, मूव कर रहा है. लेट मी जस्ट ड्रॉ अ सर्कुलर पाथ. सपोज अ बॉडी इज मूविंग इन द सर्कुलर पाथ. बॉडी यहाँ पे है, फिर बॉडी यहाँ पे आ जाता है, फिर बॉडी यहाँ पे आ जाता है, फिर बॉडी यहाँ पे आ जाता है. इफ द बॉडी इज कंटिन्यूअसली मूविंग इन द सर्कुलर पाथ, वॉट इज हैपनिंग? इट माइट बी मूविंग विद कॉन्स्टेंट स्पीड, इट माइट बी कवरिंग इक्वल डिस्टेंसेज इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, बट चेक आउट द डायरेक्शन. इज द डायरेक्शन ऑफ मोशन कॉन्स्टेंट? नो, द डायरेक्शन इज कंटिन्यूअसली चेंजिंग. सो यहाँ पे ये वाला जो एग्जाम्पल है, दैट इज चेंजिंग डायरेक्शन. और ये भी नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी का एग्जाम्पल है. बोथ आर द एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी. यूनिफॉर्म वेलोसिटी के लिए हमें पता है क्या होना चाहिए. एक तो बॉडी स्ट्रेट लाइन में चलना चाहिए, और हर सेकेंड, एवरी सेकेंड, द बॉडी शुड कवर इक्वल डिस्टेंसेस. द बॉडी शुड कवर इक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम इन अ स्पेसिफाइड डायरेक्शन, तभी वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी होगा. यहाँ पे ये दोनों केस नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी के. दीज आर द टू एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी. सर्कुलर मोशन भी नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी है. एंड सपोज ये एग्जाम्पल है अ कार मूविंग ऑन अ बिजी ट्रैफिक रोड. जहाँ पे बहुत सारा ट्रैफिक है वहाँ पे कार मूव कर रही है, तो ऐसे ही मूव करेगी, कभी ज़्यादा फास्ट जाएगी, कभी स्लो जाएगी. नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी. अ कार मूविंग ऑन अ राउंड अबाउट. राउंड अबाउट पता है ना, जो तुम्हारा उत्सव चौक है या शिल्प चौक है, दैट्स अ राउंड अबाउट. सर्कुलर पाथ, सर्कुलर पाथ पे डायरेक्शन चेंज होती है. इवन इफ इट इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म स्पीड, the direction is changing, so that is also non uniform velocity. I hope this two things are clear with all of you. Yes sir. Okay, great. So I can move to the next topic. Types of velocity mein uniform, non uniform, uske baad hai average velocity third. यहाँ पे एवरेज वेलोसिटी में एक नया फॉर्मूला मैं तुम्हें दूंगा. एवरेज वेलोसिटी इज u प्लस वी बाई टू. प्लीज नोट डाउन दिस फॉर्मूला, u प्लस वी बाई टू. इसमें u जो है ना, u दैट इज इनिशियल वेलोसिटी, v इज अ फाइनल वेलोसिटी. u Now, did you understand? Yes, sir. U plus V by 2. U is initial velocity, V is final velocity. Okay, so average velocity is the average of initial and final velocity. If the body has some initial velocity and then the final velocity is more, then the average of them, both of them, is average velocity. Okay. And the last one is instantaneous velocity. Instantaneous velocity is velocity of a body in a very small time interval. Velocity of a body in a very small time interval is known as instantaneous velocity. जैसे instantaneous speed होती है, वैसे instantaneous velocity होती है. Instantaneous speed is measured by your vehicle's speedometer, but there is no instrument to measure instantaneous velocity. So इसका सिर्फ definition याद रखना है for theoretical purposes. The velocity which is measured, velocity of a body which is measured in a very small time interval.
at that instant, okay, at that instance is known as instantaneous velocity. So these are the examples for average velocity. You will get examples when we will go through numericals. Now you will get hundreds of examples. Right now we are just doing theory, and I'm teaching theory separately first, and then I will be covering numericals. When we go through numericals, you will see that there are so many examples which we will come across. So all your concepts will be revised all over again in the numerical part. Yes. Sir, I wanted to ask, can't we use this formula where it is written as average velocity equals to displacement upon total time taken? No. That is the formula of total distance upon total time, average speed. In average velocity, you just use this formula. Okay. We'll come across formula and its applications in numericals. Okay, sir. Yeah. So finally, let's look at the differences between speed and velocity, because मैंने तुम्हें सारे types बता दिए हैं. अब ये एक एक्चुअली यहाँ पे दिया है तुम्हें डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल टाइम, बट विल नॉट यूज दिस फॉर्मूला एज ऑफ नाउ. ओके, विल यूज वी प्लस यू बाई टू. आई टेल यू वाई. अच्छा, बिफोर वी गो अहेड, आई जस्ट एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन स्पीड एंड वेलोसिटी. Speed is the distance traveled per second by a moving object. Distance traveled per second by a moving object. And velocity is distance traveled per second by a moving object in a particular direction. One thing is added in a particular direction. Are you all able to see this? This is also there in your textbooks. Tumhari textbook mein bhi hai ye. Theek hai. Speed is a scalar quantity. Speed does not tells us the direction. Velocity is the vector quantity. It represents the magnitude as well as direction. मतलब magnitude होती है उसकी, speed और direction भी बताता है वो motion का. तो speed के साथ अगर direction को join कर दो तो velocity बन जाता है. अच्छा, speed is always positive since direction does not matter. Velocity can be positive, can be negative or can be zero depending upon displacement. ठीक है. अच्छा, एक सर्कुलर पाथ में एक राउंड अगर ऑब्जेक्ट घूमता है तो उसकी एवरेज स्पीड जीरो नहीं होती है, क्योंकि डिस्टेंस जीरो नहीं होता है. बट अगर सर्कुलर पाथ में एक राउंड अगर ऑब्जेक्ट घूमता है तो उसकी एवरेज वेलोसिटी जीरो बन जाती है, बिकॉज डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाता है. सो वी आर गोइंग टू सी एग्जाम्पल्स ऑफ 3 and 4. आई एम गोइंग टू गिव यू एग्जाम्पल्स of differences number 3 and 4. Okay. Okay. Let's take example of a straight line. क्योंकि स्ट्रेट लाइन वाला बहुत ही इजी है समझने के लिए. सो विल टेक दिस एग्जांपल. ठीक है, ये जीरो है, ये पॉजिटिव डायरेक्शन है, ये नेगेटिव डायरेक्शन है. यहां पे आएगा प्लस 5, प्लस 10, प्लस 15, प्लस 20. यहाँ पे नेगेटिव डायरेक्शन में माइनस 5, माइनस 10, माइनस 15, माइनस 20. ठीक है. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी द मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट इन केस वन. केस वन स्टेट्स दैट ऑब्जेक्ट पहले पोजिशन ए पे था, ए से वो बी पे गया और बी से वो आया सी पे.
ए टू बी टू सी, ठीक है, ए टू बी टू सी. अच्छा, ए टू बी में दो चीज़ें हमको निकालनी पड़ेगी. एक तो है सबसे पहले डिस्टेंस और दूसरा है टाइम. टाइम हमें दिया है ए टू बी जाने के लिए. ऑब्जेक्ट को लगता है लेट्स से 5 सेकेंड्स, ठीक है. अच्छा, कोई मुझे बता सकता है ए टू बी का डिस्टेंस कितना है? ओम. यस सर, द डिस्टेंस बिटवीन ए टू बी, ए इज वेरी गुड 15 मीटर्स, ठीक है, वेरी गुड. अच्छा, अब अगर मैं ए टू बी की ही बात करता हूँ तो मुझे बताओ कि डिस्प्लेसमेंट कितना है प्राजक्ता? करेक्ट, टूवर्ड्स राइट, करेक्ट. डिस्प्लेसमेंट इज ऑल्सो 50 मीटर एंड टाइम हियर ऑल्सो विल बी 5 सेकेंड्स. अच्छा, तो ए टू बी जाने में कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं है. कैन वी फाइंड द वेलोसिटी, सॉरी स्पीड फर्स्ट. स्पीड इज डिस्टेंस अपॉन टाइम. डिस्टेंस इज 15, टाइम इज 5, तो स्पीड कितनी हो जाएगी? 3 मीटर्स पर सेकेंड. डू एवरी वन एग्री विथ मी ओवर हियर? सबको, सब एग्री करते हैं, सही है, स्पीड सही निकाला मैंने. डिस्टेंस अपॉन टाइम. अच्छा, अभी वेलोसिटी ढूंढते हैं, ठीक है. वेलोसिटी इज डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. वेलोसिटी इज डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. डिस्प्लेसमेंट 15 मीटर है, ठीक है. यहाँ पे मैं लिखता हूँ टूवर्ड्स राइट, ओके, ताकि तुम्हें प्रॉब्लम ना हो. अच्छा, टाइम कितना है? 5 सेकेंड्स. सो वेलोसिटी हो जाएगी 3 मीटर्स पर सेकेंड टूवर्ड्स राइट. इज इट करेक्ट? इज इट करेक्ट गाइस? वेरी गुड. तो यहाँ पे क्या हुआ है, स्पीड मिल गई है हमको 3 मीटर पर सेकेंड, वेलोसिटी भी मिल गई है विच इज 3 मीटर पर सेकेंड टूवर्ड्स राइट. क्या फर्क है दोनों में? दोनों सेम है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों 3 है, लेकिन सिर्फ वेलोसिटी में टूवर्ड्स राइट, मतलब डायरेक्शन मैटर करता है, स्पीड में डायरेक्शन मैटर नहीं करता है. राइट, इतना समझ में आया सबको? ओके, तो ए टू बी, बी की बात हो गई. अब हम लोग बात करते हैं बी टू सी की. ये तो पहला चीज हो गया. अब हम लोग बात करते हैं बी टू सी. बी टू सी में मुझे बताओ डिस्टेंस कितना है? कौन बताएगा? डिस्टेंस क्या होता है ना? वेरी गुड, वेरी गुड. ओम, करेक्ट है या गलत है? बी टू सी, बी टू सी डिस्टेंस. Distance can never be negative. 25. Yes. Om, do you agree? Yes, sir. Why? Sir, because we have added Om. Yes, yes, yes. Please speak up. What we have done? We have added what? We have added all these small distances. 5 plus 5, 10 plus 5, 15, 20, 25. सबको ऐड कर दिया ना? डिस्टेंस कभी सब्ट्रैक्ट होता है? नहीं, सीधा ऐड करते जाना है. इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच का डिस्टेंस ऐड करते जाना है. तो 5 मीटर मैंने ऐड करते गया बी से लेके सी तक.
तो मुझे कितना मिला, 25 मीटर। अच्छा, बी से सी पे जाने के लिए जो टाइम लगता है दैट इज लेट्स से 10 सेकेंड्स। कितना टाइम लगता है, 10 सेकेंड्स। बी से सी जाने के लिए टाइम कितना लगता है, 10 सेकेंड्स। स्पीड बताओ, हु विल टेल मी? 2.5 मीटर पर सेकेंड। वेरी गुड, डिस्टेंस अपॉन टाइम, 25 बाई 10, 2.5 मीटर्स पर सेकेंड। ओके, चलो बी टू सी। हु कैन टेल मी द डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम बी टू सी? 2.5 मीटर पर सेकेंड टूवर्ड्स राइट, सॉरी टूवर्ड्स लेफ्ट। नो सर, कैन यू राइट फर्स्ट, आई एम आस्किंग डिस्प्लेसमेंट। सॉरी, माइनस 25 मीटर टूवर्ड्स लेफ्ट? नो नो, ओके, या यू कैन से माइनस 25, या यू कैन स्टार्ट फ्रॉम 25 एंड से माइनस 25, या ओके, बी टू सी विल बी माइनस 25 मीटर टूवर्ड्स लेफ्ट, ओके, माइनस 25 मीटर बिकॉज यू आर गोइंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन एंड द टाइम विल बी 10 सेकेंड्स। सो व्हाट विल बी द वेलोसिटी? इट विल बी डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। So minus 25 upon 10, that is minus 2.5 meter per second towards left. You see, speed can never be negative, but velocity can be negative. Velocity can be negative, speed can never be negative. You see that? ठीक है, अब मैं तुम्हें ए टू बी टू सी पूरा एक साथ पूछ रहा हूँ, इसके लिए थोड़ा मैं इसको हटा देता हूँ, आई जस्ट मूव दिस डाउन, ओके। नाउ जस्ट थिंक डायरेक्टली फ्रॉम ए टू बी टू सी, ए टू बी टू सी मुझे बताओ, इफ द बॉडी कवर, इफ द बॉडी गोज फ्रॉम ए टू बी टू सी, व्हाट इज द डिस्टेंस? 40 meter. A to B is 15 and B to C is 25, that is 40 meters. सब ऐड करते जाना है, A to B और B to C. और टाइम लगा, टाइम हमने पहले ही देखा था, इट वॉज फर्स्ट 5 सेकेंड्स एंड देन 10 सेकेंड्स, राइट? सो इट विल बी 5 plus 10, 5 plus 10, विच इज 15 सेकेंड्स. सो वॉट विल बी द स्पीड? Distance upon time, that is 40 by 15, that is 220s are, sorry, 5, I'll cut by 5, 5 8s are, 5 3s are, 8 by 3, 8 by 3, can you please tell me the decimal of this 8 by 3, decimal form? It's 2.6, yeah, 2.67. मीटर पर सेकेंड अप्रॉक्सीमेटली, करेक्ट, राउंडेड ऑफ। नाउ ए टू बी टू सी डिस्प्लेसमेंट, दिस इज रियली इंटरेस्टिंग, ए टू बी टू सी डिस्प्लेसमेंट वेरी गुड। सो फर्स्ट ए टू बी द बॉडी गोज टूवर्ड्स राइट, सो यू राइट प्लस 15 एंड देन इट गोज नेगेटिव डायरेक्शन, बट हाउ मच डज इट गो इन द नेगेटिव डायरेक्शन? इट गोज माइनस 25, यू आर राइट। सो 15 माइनस 25 इज माइनस 10, ओके। सो यू जस्ट टेक द इनिशियल पोजिशन एंड फाइनल पोजिशन, दैट इज द डेफिनेशन ऑफ डिस्प्लेसमेंट। Displacement is the shortest distance between initial and final position. Initial position is A, final position is C. A or C ke beech ka distance hai 10 meter towards left, that is minus 10 meter
towards left. And the time taken will be same, 15 seconds. Okay, so what will be the displacement, velocity? Velocity will be minus 10 divided by 15. 5, 2s are, 5, 3s are, minus 2 by 3. That is minus 0.67 meter per second towards left. You see that? So your final answer does not match, and that is why, that is because you are taking the direction into consideration. So speed is never negative, but velocity comes to be negative in both the cases. ठीक है? चलो, आई विल गिव यू वन मोर एग्जांपल ऑफ द सर्कुलर मोशन. सो देयर इज अ सर्कुलर पाथ हुज रेडियस इज 7 मीटर. ओके, अ बॉडी स्टार्ट्स फ्रॉम पॉइंट ए, गोज अराउंड द होल सर्कल एंड कम्स बैक टू ए. ओके, you have to, acha, this all happens in let's say 30 seconds. This all happens in 30 seconds. You have to find the speed and velocity. Can anyone tell me how you will find speed? Speed is equal to distance upon time, right? Distance is the circumference, 2 pi r upon time is 30 seconds. Okay, so that is 2 into 22 by 7 times r, which is 7, divided by 30. This will get cancelled. 2 15s are, so 22 upon 15. So if you simplify this, you will get your speed in meter per second in points. Can anyone help me with the velocity? How much will be the velocity? A body travels from A and comes back to A. What will be the velocity? What will be the displacement? So, can you explain from the starting? The body travels from A, goes around the whole circle and comes back to A. What will be the displacement? Exactly, because displacement is the shortest distance between initial and final position, which is 0, upon time is 30 seconds. 0 divided by anything is 0 meter per second. So in this we prove that velocity can be 0, but speed can never be 0. Velocity can be negative, but speed can never be negative. Velocity is always equal to or smaller than the speed. Same like distance and displacement, velocity ka bhi yahi rule hai. Sir, the speed here is 1.41 meter per second. Okay, I will just write. Right, but the velocity is 0. Why? Because the body comes back to its initial position. So displacement is 0. Whenever displacement is 0, velocity is 0. Whenever displacement is negative, velocity is negative. Velocity depends on displacement's sign and value. Okay, so this was your speed and velocity. Everything explained from speed and velocity. Now, the next topic is acceleration and retardation. Acceleration and retardation.
This word acceleration comes from a very familiar word which you all of you know. There is a mechanism in your vehicle, in your scooty, in your bike, in your car. वो mechanism या वो जो tool है उसका नाम ये acceleration से मिलता जुलता है. Can anyone guess the name? Accelerator, not accelerator. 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 What is accelerator? So acceleration word is derived from, or accelerator word is derived from the phrase acceleration. What is accelerator? What does accelerator do? Can koi bata sakta hai mujhe? एक्सेलरेटर क्या करता है? फोर्सेस ऑफ बॉडी टू मूव फॉरवर्ड और बैकवर्ड. डिबेटेबल. यू सपोज योर बॉडी इज ऑलरेडी मूविंग फॉरवर्ड, क्या फिर एक्सेलरेटर कुछ नहीं करता? उसका कुछ तो काम होगा. व्हाट इज द जॉब ऑफ एक्सेलरेटर? You cannot decrease the speed, but you can just increase the speed. It is used to increase speed. So can't you slow down? No, for that you need to apply brakes. It is used to increase the speed of a vehicle. एक व्हीकल की स्पीड इंक्रीज करने के लिए एक्सेलरेटर यूज करते हैं. एक्सेलरेटर अगर तुमने दिया तो स्पीड इंक्रीज होती है. इन कार देयर इज अ पेडल, इफ यू प्रेस द पेडल व्हिच इज नोन एज एक्सेलरेटर, द स्पीड इंक्रीजेस. सो एक्सेलरेटर इज समथिंग व्हिच इज यूज्ड टू इंक्रीज द स्पीड ऑफ अ व्हीकल. ओके, अब एक्सेलरेशन क्या होता है? व्हाट इज दिस प्रोसेस ऑफ एक्सेलरेशन? वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट. Acceleration is defined as, please note down this is definition. Acceleration is defined as the change in speed of a body, the change in speed of a body per unit time. Acceleration is defined as the change in speed of a body per unit time. ठीक है, तो इसका मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल से समझाता हूं. सपोज अ बॉडी इज मूविंग विथ एन इनिशियल वेलोसिटी यहां पे स्पीड या फिर वेलोसिटी दोनों हो सकता है. ठीक है, अब मैं आगे से इस चैप्टर में स्पीड और वेलोसिटी दोनों का यूज करूंगा. अब कौन सी स्केलर कौन सी वेक्टर उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों एक ही है. मान लो मोशन इन वन डायमेंशन का शुरुआत हो चुका है. बिकॉज इफ द मोशन इज इन ओनली वन डायमेंशन देन देयर इज नो डिफरेंस, स्पीड है या वेलोसिटी है दोनों एक ही चीज हो जाएगी, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट दोनों एक ही चीज हो जाएगी. Because we are considering only one direction, one dimension. Suppose a body is moving with an initial velocity u is equal to 30 meter per second, and after accelerating its speed becomes its final velocity becomes, let me just choose my words correctly, its final velocity becomes v is equal to 50 meter per second. ठीक है, in 5 seconds.
क्या हो रहा है यहाँ पे, पूरे केस को स्टडी करो क्या क्या हो रहा है। एक बॉडी मूव कर रही थी, उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, u, उसका वैल्यू क्या था, 30 मीटर पर सेकेंड, और एक्सेलरेट किया हमने उसके एक्सेलरेशन पे, पेडल पे पैर रखा या फिर उसको एक्सेलरेट किया, बाइक में होता है ना एक्सेलरेटर, ठीक है, और उसकी फाइनल वेलोसिटी बन गई v, विच इज़ 50 मीटर पर सेकेंड, एंड ये सब कब कितने टाइम में हुआ, 5 सेकेंड्स में। दिस ऑल थिंग्स हैपन्स इन 5 सेकेंड्स। देन वी कैन से दैट, then we can say that the acceleration is equal to v minus u by t. v minus u kya hai, change in velocity, aur t kya hai, time, change in velocity per unit time। यही फॉर्मूला में लिखा था ना मैंने, एक्सेलरेशन इज डिफाइंड एज द चेंज इन स्पीड और वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी पर यूनिट टाइम। तो चेंज इन वेलोसिटी को मैंने किससे डिवाइड कर दिया, टाइम से, ठीक है। तो चलो ढूंढते हैं एक्सेलरेशन। सो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू वी, वी कितना है 50, माइनस यू, यू कितना है 30, ये दोनों का यूनिट एक ही है, मीटर्स पर सेकंड, अपॉन कितने टाइम में हुआ ये सब, 5 सेकंड्स में, ठीक है। चलो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये ऊपर आ जाएगा 20 मीटर पर सेकंड, नीचे आ जाएगा 5, और यहां पे आ जाएगा सेकंड। ध्यान से लिखना इसको, इसका मैं यूनिट भी बता रहा हूं तुमको। सो एक्सेलरेशन हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाय 5, 4, राइट, एंड ये सेकेंड्स को ऊपर ले लेंगे हम लोग, तो ये हो जाएगा मीटर पर सेकेंड इनटू पर सेकेंड, दैट इज 4 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हो गया उसका एक्सेलरेशन, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं देयरफॉर, सो कैन यू एक्सप्लेन द लास्ट स्टेप, द यूनिट वाला स्टेप। यस सर। अगर किसी भी क्वांटिटी, किसी भी एक्सपोनेंट्स एंड पावर याद है 8th स्टैंडर्ड में, यहां पे एस का पावर कितना है, बिलो इट्स -1, नो बिलो इट्स 1, या आई एम नॉट डूइंग एनी थिंग टू द वन विच इज अबव, इट इज ऑलरेडी देयर विद द मीटर, बट द बिलो वन वेन इट गेट्स रेसिप्रोकल्ड एंड वेन इट गोज अप इन द न्यूमरेटर इट बिकम्स -1, उसके पावर की साइन चेंज हो जाती है, याद है ये वाला, तुम्हें याद होगा एक्सपोनेंट्स में हमने पढ़ा है कि एक्स इज इक्वल टू 1/(x^-1), या 1/(x) इज इक्वल टू (x^-1). जब भी हम किसी क्वांटिटी का रेसिप्रोकल करते हैं तो उसके पावर का साइन चेंज हो जाता है। सो ये लॉ हमने यहाँ पे यूज किया है फॉर चेंजिंग द साइन ऑफ द पावर ऑफ द सेकेंड, ठीक है। सेकेंड ऊपर चला गया, अब देखो, अब 2 सेकेंड्स हो गए, उन दोनों का पावर -1 है, तो ये हो जाएगा मीटर, अलग रखो उसको, (sec^-1), और फिर इधर प्लस आ जाएगा, और फिर से एक बार आएगा -1, क्यों, क्योंकि दोनों के बीच में मल्टीप्लीकेशन है। डू यू रिमेंबर दिस, (a^m)(a^n) इज इक्वल टू (a^m+n)? तो ये -1 -1 ऐड हो जाएंगे ना, तो -1 -1 ऐड होके -2 हो जाएगा। नाउ यू अंडरस्टैंड, दिस इज मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसको लिखने का और भी एक तरीका है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो या तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ऐसे लिखो, या तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ऐसे लिखो, दोनों एक ही बात है। इट इज रिटन एज मीटर पर सेकेंड्स स्क्वायर्ड, ओके,
meters per second squared. दिस इज द SI यूनिट ऑफ acceleration. अब मैं इसके मीनिंग को, मतलब किसी बॉडी का acceleration 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, इसको मैं बताऊंगा कि इसका मीनिंग क्या है. सो acceleration ऑफ अ बॉडी इज 4 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर means that the body is changing or increasing its speed or velocity. दोनों एक ही बात है, body straight line में जा रहा है, ठीक है. एक्सेलरेशन ऑफ अ बॉडी 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, इसका मतलब है कि बॉडी की स्पीड या वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है बाय हाउ मच, बाय 4 मीटर पर सेकेंड एवरी सेकेंड, बाय 4 मीटर पर सेकेंड एवरी सेकेंड. अब मैं तुम्हें एक टेबल बना के ये पूरी चीज एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है. ये टेबल में बहुत ध्यान से देखना, ऊपर मैं लिखता हूं स्पीड और नीचे लिखता हूं टाइम, और यहां पे मैं बनाता हूं 5 कॉलम टू मेक यू अंडरस्टैंड इट इन ग्रेटर डिटेल. ये बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, ये बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, 30 थी कि नहीं इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है. सो 0 सेकेंड्स पे उसकी वेलोसिटी थी 30 मीटर पर सेकेंड. 1 सेकेंड के बाद, एक्चुअली और एक कॉलम बनाना पड़ेगा मुझे. 1 सेकेंड के बाद उसकी वेलोसिटी में कितना इंक्रीज हुआ, कौन बताएगा यार? नहीं, क्या बोल रही है, इधर लिखा है मैंने, पढ़ो, तुम ही लिख रहे हो. Acceleration of a body is 4 meter per second square means that the body is increasing its speed or velocity by 4 meter per second every second. 0 second पे speed 30 थी, 1 second पे कितनी हो जाएगी? 34. Very good. 2 second पे कितनी हो जाएगी? 38. 3 second पे कितनी हो जाएगी speed? 32. 4 second पे? 36. और 5 सेकंड के बाद, वही तो बता रहा हूं मैं कि हर सेकंड बॉडी की स्पीड इंक्रीज हो रही है बाय 4 मीटर पर सेकंड, ऐड होते जा रही है स्पीड, मतलब बॉडी एक्सेलरेट कर रहा है. यही होता है ना, अरे तुम लोग स्कूटी वूटी पे बैठे हो कि नहीं, कार में स्पीड इंक्रीज होता हुआ फील किया है क्या कभी, कि कार का स्पीड इंक्रीज हो रहा है या स्कूटी या बाइक का स्पीड इंक्रीज हो रहा है? हाउ डज इट इंक्रीज? बाय एक्सेलरेटर. सो देयर इज समथिंग which you have experienced, which is known as acceleration. What is acceleration? Change or increase of speed of a, or a velocity of a body by some amount every second. Every second uski speed same amount se increase hote ja rahi hai. Matlab ye body accelerate kar raha hai. Iske andar acceleration ho raha hai. Now you understand the meaning of the word acceleration and its formula and its unit and its meaning. ओके गाइस, इफ आई अगर ये स्पीड से मैं ये चैप्टर समझाता रहा ना, तुम्हें आइडिया नहीं है इसमें क्या क्या है. आई विल शो यू हियर. सो आई हैव अ डाउट. या प्लीज सी डाउट्स आल्सो. या प्लीज, टू राइट द डायरेक्शन आल्सो. या इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी, बट दिस इज वेरी सिंपल. द डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन is the direction of velocity or direction of change in velocity. Okay, जिस direction में velocity increase या decrease हो रही है वही acceleration का direction होता है, ठीक है. So that's very okay, easy sir. See acceleration और retardation आएगा इसमें, मैंने तुम्हें formula बताया उसका, करके बताया meaning. फिर उसमें भी uniform है, variable है, और acceleration due to gravity है. I'll give you examples. फिर इसके अलग अलग न्यूमेरिकल्स हैं. यस. सो व्हाट इज रिटार्डेशन?
आई विल एक्सप्लेन यू, आई विल एक्सप्लेन एवरीथिंग, वेट. ठीक है, इसके अलग अलग न्यूमेरिकल्स हैं, उसके बाद फिर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन है. आई के नॉट जम्प टू द सेकेंड पार्ट ऑफ द चैप्टर अनलेस एंड अनटिल आई हैव शोन यू सम क्वेश्चंस, सम एग्जाम्पल्स. ठीक है, सो वो एग्जाम्पल्स के लिए आई हैव टू गिव यू अ वीडियो अगेन. आई डोंट वॉन्ट टू, आई वॉन्ट टू डू एवरीथिंग इन लाइव क्लास, बट इफ आई टेक लाइव क्लास इट विल बी 6 आवर मैराथन. ठीक है, उतनी एनर्जी मेरे पास भी नहीं है, ना उतना टाइम तुम्हारे पास है एक जगह बैठने के लिए. सो द वीडियो लेक्चर विल हेल्प इन हेयर, इट विल कम हैंडी. ये तुम देख के समझोगे कि इसके न्यूमेरिकल्स कैसे होते हैं एंड हाउ टू सॉल्व द टेक्निक्स, एंड देन इन लाइव क्लास वी कैन सॉल्व मोर न्यूमेरिकल्स सिमिलर टू वॉट यू हैव सीन. ठीक है, सो इट विल बी एनहांस्ड और इट विल बी एम्फेसाइज्ड इन अ डीपर वे. ठीक है, सो आई एम फोकसिंग ऑन द कॉन्सेप्ट इन द लाइव क्लास, दैट इज थियरी. न्यूमेरिकल तो तुम्हें देख के प्रिपेयर होके आना पड़ेगा, तब जाके हम ट्यूसडे को न्यूमेरिकल करेंगे या मंडे को न्यूमेरिकल करेंगे और ये खत्म करेंगे पार्ट. ठीक है, अंडरस्टैंड दैट, बिकॉज दैट इज द वे वी हैव टू गो. ओके गाइज, सो मैंने अभी तुम्हें बताया एक्सेलरेशन क्या होता है. नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन वॉट इज रिटार्डेशन. नाउ एक्सेलरेशन इज समथिंग विच इज रिलेटेड विथ इंक्रीज ऑफ स्पीड ऑफ अ बॉडी पर यूनिट टाइम. ठीक है, क्या स्पीड बॉडी की सिर्फ इंक्रीज ही होती है क्या? नहीं, डिक्रीज भी होती है. जैसे एक्सेलरेटर होता है वैसे एक दूसरा इंस्ट्रूमेंट या टूल या मैकेनिज्म भी है हमारे व्हीकल्स में, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्रेक्स. सो द काउंटर पार्ट ऑफ एक्सेलरेशन इज रिटार्डेशन. इसका दूसरा नाम है डिसेलरेशन. डिसेलरेशन, ठीक है, डिसेलरेशन और रिटार्डेशन एक ही चीज है. इसको हम लोग बोल सकते हैं नेगेटिव एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन जब नेगेटिव में आता है तो हम समझ सकते हैं कि किसी भी बॉडी के ऊपर ब्रेक लग गई है, उसकी स्पीड कम की गई है, नेगेटिव एक्सेलरेशन. इसका फॉर्मूला सेम है, ए इज इक्वल टू वी माइनस यू अपॉन टी. एसआई यूनिट भी सेम है, मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर. ठीक है, इसका एक्सेलरेशन का ही फॉर्मूला लगता है इसमें, एसआई यूनिट भी एक्सेलरेशन का, इसकी डेफिनेशन भी वो है, चेंज इन वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी पर यूनिट टाइम. सिर्फ इसमें चेंज नेगेटिव होता है, मतलब बॉडी के ऊपर ब्रेक्स लगा रहे हैं हम लोग. ठीक है, सो दैट इज रिटार्डेशन, बॉडी का स्पीड कम हो रहा है, रिटार्ड हो रहा है वो. आई एम गोइंग टू गिव यू एन एग्जाम्पल. एग्जाम्पल is suppose a bus is moving with an initial velocity of 20 meters per second. Initial velocity का symbol क्या है? U. ठीक है, सपोज अ बस इज मूविंग विथ एन इनिशियल वेलोसिटी ऑफ 20 मीटर पर सेकेंड. इट कम्स टू रेस्ट ऑन अप्लाइंग ब्रेक्स. इट कम्स टू रेस्ट ऑन अप्लाइंग ब्रेक्स इन 5 seconds. 5 सेकेंड में वो ब्रेक लगाने पे रुक जाती है. अच्छा, व्हाट डू यू मीन बाय कम्स टू रेस्ट, कोई बता सकता है? मेबी स्लोस डाउन और स्टॉप्स. स्टॉप्स, नॉट स्लोस डाउन. स्लोस डाउन एंड स्टॉप्स. कम्स टू रेस्ट मींस रुक जाता है. अगर रुक जाएगा तो कैन एनीवन टेल मी व्हाट विल बी द फाइनल वेलोसिटी? करेक्ट, 0 meter per second, राइट? सो वी हियर इज 0 meter per second बिकॉज इट कम्स टू रेस्ट. अच्छा, टाइम कितना है? 5 seconds. ओके, सो वी नो यू, वी नो वी, वी नो टी, सो वी कैन फाइंड द एक्सेलरेशन. वॉट इज द एक्सेलरेशन? एक्सेलरेशन इज वी माइनस यू अपॉन टी.
ठीक है, विच इज 0 माइनस 20 अपॉन 5, विच इज -20/5, विच इज -4 meters per second square. What? The acceleration is negative. You see that? तो जो एक्सेलरेटर काम कर रहा था उसका ऑपोजिट काम ब्रेक्स कर रहा है. ऑन अप्लाइंग ब्रेक्स द बॉडी स्लोज डाउन, द बॉडी रिटार्ड्स, द बॉडी, द स्पीड ऑफ द बॉडी डिक्रीजेस. सो एक्सेलरेशन इज समथिंग एग्जैक्टली ऑपोजिट टू वॉट इज रिटार्डेशन, और रिटार्डेशन इज एग्जैक्टली ऑपोजिट टू वॉट इज एक्सेलरेशन. ठीक है, अब हम लोग इसको बोलेंगे कैसे, वॉट डज इट मीन -4 meter per second square. इट मीन्स दैट, it means that speed of a body or velocity of a body decreases by 4 meter per second every second. है ना, एक बॉडी की स्पीड 4 मीटर पर सेकेंड से डिक्रीज हो रही है एवरी सेकेंड. That's why it has this negative acceleration. ठीक है, so we can also say that the body is retarding at the rate of 4 meter per second square. Therefore, acceleration is -4 meter per second square, and retardation is 4 meter per second square. कुछ light bulb जला कि नहीं जला? When you say acceleration and the body is reducing its speed, you use minus, negative sign. But when you speak retardation, retardation itself is a negative word. Retardation ka matlab hi hai ki speed kam ho rahi hai. Acceleration ka matlab hai speed badh rahi hai. But if you put a minus sign, then it means a negative acceleration. Or retardation itself means it's a negative quantity. Theek hai? To body jab retard ho rahi hai, main bol raha hu ki body retard ho rahi hai, तो उसका जो वैल्यू है रिटार्ड होने का, उसको नेगेटिव साइन मत डालो. डोंट पुट नेगेटिव साइन व्हेन यू आर सेइंग दैट रिटार्डेशन इज दिस मच. व्हेन यू से रिटार्डेशन इज दिस मच, डोंट पुट नेगेटिव साइन. इफ द बॉडी इज डिक्रीजिंग इट्स स्पीड एंड यू आर सेइंग एक्सेलरेशन इज -4 meter per second square, दैट इज करेक्ट. बट व्हेन द बॉडी इज डिक्रीजिंग इट्स स्पीड, यू कैनॉट से रिटार्डेशन इज -4 meter per second square. यू से रिटार्डेशन इज 4 meter per second square, क्योंकि रिटार्डेशन अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड है. ठीक है, इसको याद रखना, रिटार्डेशन के साथ नेगेटिव साइन यूज नहीं करना है. चाहिए तो लिख लो, डू नॉट यूज नेगेटिव साइन विथ द वर्ड retardation. Do not use negative sign with the word retardation, because the word itself is negative. Now here the symbol for acceleration is A, so retardation will be R. No, A only. Yeah, that's why in the formula I also used A, see, but the value of A was in negative. That means there is retardation. Yeah, so in formula you will use A only. In final answer you can write it either this way or this way. Both are correct, but don't use negative sign with retardation word. That's the only thing you have to take care of. Okay. Now
you know that acceleration is of two types. One is, okay, I did not help you draw the table, na? Chalo, let's draw the table, guys. Ye body ka motion describe karte hain 5 second mein. जीरो वन, अच्छा जीरो वन टू थ्री फोर फाइव, ये वेलोसिटी है, ये टाइम है, ये जीरो सेकेंड, वन सेकेंड, टू सेकेंड, थ्री सेकेंड, फोर सेकेंड, फाइव सेकेंड, ठीक है? पहले बॉडी का स्पीड कितना था इनिशियली? ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, एंड देन the speed of the body went on decreasing by 4. Yes, very good. So, minus karna hai 4. So, yahan pe ho gaya 16. 16, 12, 8, 4, and 0. Very good. And finally, at the end of 5 seconds, it came to rest. So, there is a steady decrease in the speed. So, that steady decrease or the rate of decrease of speed is the retardation or acceleration. Okay? समझ में आया अभी? ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? गुड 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 गुड. यस सर. ओके, नाउ द टाइप्स, टाइप्स ऑफ एक्सेलरेशन. ACCL मैं जब लिखता हूं ना, इसका मतलब एक्सेलरेशन होता है. मेरा ये शॉर्ट फॉर्म है ACCL, एक्सेलरेशन. ठीक है, कुछ लोग ऐसा भी लिखते हैं ACCL और ऊपर लिखते हैं ऐसा N, acceleration. ठीक है, so don't be confused with all this lingos. Okay, types of acceleration. एक तो होता है uniform acceleration और एक होता है non-uniform. Just like uniform speed, non-uniform speed. Uniform velocity, non-uniform velocity. वैसे ही होता है uniform acceleration, non-uniform acceleration. यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मतलब व्हेन अ बॉडी चेंजेस इट्स स्पीड बाय इक्वल अमाउंट्स इन इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम. When a body changes its speed by equal amounts in equal intervals of time, it is known as uniform acceleration. When a body changes its speed by equal amounts in equal intervals of time, it is known as uniform acceleration. Non-uniform acceleration, when a body changes, ये changes में increases, decreases दोनों आ गया, ठीक है? Changes its speed by unequal amounts, by unequal amounts in equal intervals of time. When a body changes its speed by unequal amounts in equal intervals of time, it is said to be moving with non-uniform acceleration. ठीक है, सो ये दोनों टाइप्स है एक्सेलरेशन की. अच्छा, इसमें मैं बहुत ही सॉलिड एग्जांपल दूंगा तुम्हें. यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का एग्जांपल, अ फ्रीली फॉलिंग बॉडी. सेकेंड एग्जांपल, अ बॉडी विच इज थ्रोन vertically upwards. Freely falling body या ऊपर जो body को हमने फेंका है वैसी body, क्या होता है दोनों में? Suppose when a body is freely falling, it changes its speed every second by equal amount or increases its speed every second by equal amount.
Suppose the body is falling here. Here time is 0 second and speed is 0 meter per second. Okay? After 1 second, when the time is 1 second, the speed becomes 10 meters per second. After 2 seconds, when the time is 2 seconds, the speed becomes 20 meters per second. After 3 seconds, the speed becomes 30 meters per second. After 4 seconds, the speed becomes 40 meters per second. What is happening? Can anyone tell me? No, don't say acceleration is increasing. Say that the speed of the body is increasing by 10 meter per second every second. Okay. The speed of the body is increasing by 10 meter per second every second. मतलब body की speed हर second 10 meter per second से बढ़ रही है जब वो नीचे गिर रहा है. तो देखो उसका motion देखो. यहाँ पे वो थोड़ा ही नीचे आया था, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा नीचे आया, यहाँ पे और ज़्यादा नीचे आया, यहाँ पे और ज़्यादा नीचे आया. Because speed बढ़ रही है ना, 10 से 20, 0 से 10 से 20 से 30 से 40, तो ज्यादा डिस्टेंस भी कवर करेगा. सो द डिस्टेंस कवर्ड एवरी सेकेंड ऑल्सो इंक्रीजेस. दिस इज एग्जाम्पल ऑफ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. कैन एनी वन टेल मी द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन इन दिस केस? सर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. वेरी गुड. 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इज द एक्सेलरेशन इन दिस केस. बिकॉज वॉट इज एक्सेलरेशन? इज द अमाउंट बाय विच द बॉडी इंक्रीजेस इट्स स्पीड एवरी सेकेंड. इट्स द चेंज इन स्पीड पर यूनिट टाइम. हर सेकेंड बॉडी की स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड से बढ़ रही है. सो वॉट इज द एक्सेलरेशन हियर? द एक्सेलरेशन इज 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर. प्लीज नोट इट डाउन. ऐसे करके बनाओ डायग्राम और लिखो यहाँ पे कि यहाँ पे एक्सेलरेशन कितना है, 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर. ये देख के समझ में आना चाहिए. Yes. So the example which you gave earlierly for acceleration, that was 4 meter per second square. Yeah. Yeah. It is the same to the uniform acceleration. Yeah, you can consider, because वहाँ पे मैंने कुछ ऐसा अलग कोई acceleration बताया नहीं. Yeah, that is also uniform. Okay, now this was the example of a freely falling body, the body which is falling down. What if, just imagine, तुम्हारे हाथ में एक बॉल है और तुमने उसको ऐसे ऊपर फेंका, तुमने उसको ऐसे ऊपर फेंका, तो क्या होगा? सेम चीज होगा जो यहां पे हो रहा है. सेम चीज होगा. पहले बॉल एकदम फास्ट ऊपर जाएगा, फिर कुछ एक सेकेंड के बाद थोड़ा स्लो हो जाएगा, फिर एक सेकेंड के बाद और स्लो हो जाएगा, फिर एक सेकेंड के बाद और स्लो होके यहाँ पे मोमेंटरी रुक के फिर नीचे गिरने लगेगा. यही सेम मोशन वापस रिपीट करेगा. हैव यू एवर ऑब्जर्व दैट? बॉल को ऊपर फेंकते यही चीज होती है. सो इनिशियली द स्पीड इज हाउ मच? मैक्सिमम 40. देन द स्पीड रिड्यूसेस टू 30, देन 20, देन 10, एंड फाइनली व्हेन द बॉल कम्स टू रेस्ट द स्पीड बिकम्स 0. सो मैंने बोला कि जब बॉडी को नीचे हम लोग फेंकेंगे, तो मैंने एग्जांपल में यहाँ पे क्या बोला कि उसका एक्सेलरेशन कितना है, 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर. अब बॉडी जब ऊपर फेंकेंगे हम लोग, तो उसका एक्सेलरेशन कितना होगा, कोई बता सकता है? माइनस 10 मीटर पर सेकेंड. क्या बात है, माइनस 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. बिकॉज द स्पीड इज गोइंग ऑन डिक्रीजिंग every second by 10 meter per second. Speed every second 10 meter per second से कम होते जा रहा है. So the speed is, the acceleration is minus 10 meter per second square. कोई मुझे बता सकता है कि ये second case में retardation कितना होगा? Meter per second. Sorry? 10 meter per second. Why 10? Because retardation. Exactly. Retardation is the same thing but without the minus sign. Retardation 10 meter per second square a second case mein means the speed of the body is decreasing by 10 meter per second every second. Right? So always remember, uniform acceleration mein
the body, the change of speed of the body is uniform. Okay, whether it is increase or decrease. In non-uniform acceleration mein, the change of speed of the body is non-uniform. और ये कहाँ पे देखने मिलता है? तुम्हारे डे टू डे लाइफ में हर जगह. एक बिजी ट्रैफिक रोड पे कार चलती है, कार का एक्सेलरेशन कभी ज़्यादा कभी कम, कुछ भी हो सकता है. सो दैट इज़ नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. देर इज़ नो स्पेसिफिक एग्जाम्पल फॉर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, बट फॉर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन टू मेन एग्जाम्पल्स, फ्रीली फॉलिंग बॉडी एंड द वर्टिकली अपवर्ड थ्रोन बॉडी. ठीक है, सो चलो आ जाते हैं अभी अपने होमवर्क के ऊपर. सो गाइज, तुम्हारा आज का होमवर्क है क्वेश्चन नंबर, जो भी नहीं मैंने मार्क किए हैं 12, क्योंकि मैंने कुछ कुछ मार्क नहीं किए हैं यहाँ पे. चलो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मार्क करवा देता हूँ तुमको मैं. 10, 13, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. इन शॉर्ट जितने भी क्वेश्चन मैंने लास्ट टाइम नहीं करवाए थे वो सब अभी तुम्हें करना है. दे आर ऑल होमवर्क. तो थियरी पार्ट दिया है सिर्फ होमवर्क में, एंड दिस विल टेस्ट योर स्किल्स, दिस विल टेस्ट योर स्किल्स of you know, of the concepts which you have learned in this class and the previous class. ठीक है? So, yes. So can you give an example for non-uniform acceleration? A car moving on a busy traffic road. Okay, what happens? The car sometimes speeds up, sometimes slows down, sometimes acceleration is positive, sometimes negative, sometimes more, sometimes less. It is not constant. Acceleration not constant means non-uniform. Okay? Right. Yeah. So we have to make different homeworks for 2A? No, only one homework. You have not done the previous one, na? So do the whole 1 to 20, 28, everything. Okay, sir. Okay? 1 to 28. Theek hai, guys? I hope you understood yes, the... Sir. टॉपिक्स जो भी मैंने पढ़ाया. नेक्स्ट क्लास दैट इज ऑन मंडे विल बी अबाउट द न्यूमेरिकल्स ऑफ दीज टॉपिक्स. नेक्स्ट क्लास विल बी अबाउट द न्यूमेरिकल्स ऑफ दिस टॉपिक. ठीक है, हम लोग न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में, तो उसके लिए मैं एक वीडियो तुम्हें भेज दूंगा ताकि तुम ये वीकेंड में देख सको. मतलब कल का ही दिन है अभी तुम्हारे पास, ये होमवर्क भी करो वो वीडियो भी देखो. मैं आई एम नॉट गिविंग यू एनी वर्क फॉर मैथ्स. यस सर, एक्चुअली फ्रॉम नेक्स्ट वीक आवर रिवीजन टेस्ट आर बीइंग स्टार्टेड. आई नो एंड आई हैव कंप्लीटेड ऑल द सिलेबस व्हिच इज कमिंग इन रिवीजन टेस्ट. आई हैव टेकन टेस्ट्स आल्सो. सो इफ आई स्टॉप टीचिंग इन नेक्स्ट वीक देन आई विल बी पुश्ड बैक, राइट? सो आई कैन नॉट अफोर्ड टू स्टॉप टीचिंग फॉर इवन अ सिंगल डे. सो माई प्रोसेस विल कंटिन्यू. Only one, I'm giving you one rebate for next week. For next week, there will be no tests. कोई भी टेस्ट नहीं लूंगा मैं, ना कोई दूसरे टीचर भी लेंगे. कोई टीचर कोई टेस्ट नहीं रखेगा नेक्स्ट वीक. ठीक है, दिस आई कैन डू फॉर यू. बट लेक्चर तो होंगे, लेक्चर में लूंगा और सबको प्रेजेंट रहना है, कोई एबसेंट नहीं रहेगा. बिकॉज अगर तुम एबसेंट हो गए तो क्या होगा कि हम पीछे चले जाएंगे. तुम्हारी स्कूल, तुम्हें पता है कितनी स्पीड से वो लोग जाते हैं. दे डोंट केयर अबाउट हाउ मच यू अंडरस्टैंड, एंड आई एब्सोल्युटली केयर अबाउट हाउ मच यू अंडरस्टैंड. मेरा पूरा फोकस तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है. किसी को भी थोड़ा भी प्रॉब्लम है तो मैं बात करता हूँ, बिकॉज आई केयर. दे डोंट केयर, दे केयर अबाउट कंप्लीशन ऑफ सिलेबस. आई केयर अबाउट योर अंडरस्टैंडिंग. तो अगर मेरे को तुम कम टाइम दोगे तो और प्रॉब्लम हो जाएगा. इसके लिए मेरे साथ थोड़ा कॉपरेट करो. रिवीजन टेस्ट तुम्हें घर पे बैठ के देनी है, एंड वी ऑल नो दैट इट्स वेरी इजी. घर पे बैठ के टेस्ट लिखना इज़ वेरी इजी. सो डोंट बी वरीड. बी वरीड अबाउट के एक्सेलरेशन समझा कि नहीं, कॉन्सेप्ट समझा कि नहीं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. इसलिए क्लास हम लोग मिस नहीं कर सकते. ठीक है, ओके गाइस, देन सी यू ऑन मंडे एट 4 o'clock विद फिजिक्स. बाय बाय, टेक केयर.